हिसाब से। और पुराने गानों को सुनने के लिए भी ये वाला स्पीकर बेस्ट होने वाला है आपके लिए, क्योंकि इसमें स्पीकर के आगे कपड़े का वर्क हुआ हुआ है। चेक करो, ये कपड़े का वर्क भी है। बिल्कुल भैया, फील करिए इसको, आप चेक करिए हाँ जी, क्या हाँ जी। फिनिशिंग है। इससे जो आवाज़ है बिल्कुल कंप्रेस होकर आपको ऐसी आने वाली है आपके पापा को, जैसे वो अपने ही बचपन में ही पहुंच गए हैं। तो थोड़ा आवाज़ सुनाएंगे आप? बिल्कुल सर, सुनिए। बड़े अरमानों से रखा है बलम तेरी कसम, ओ बलम तेरी कसम, प्यार की दुनिया में ये पहला कदम हो, पहला कदम।